ये लोग घर से निकलते हैं ये लोग बाहर बाहर घूमने वूमने के लिए, एक्सप्लोर करने के लिए। ये देखो क्या एक्सप्लोर हो रहा है। डिटर्जेंट कौन सा एक्सप्लोर किया वो बताओ जरा थोड़ा सा। क्या ढूंढने निकली थी तुम? क्या करने निकली थी घर से इतना दूर? ये कपड़े धोने के लिए निकली थी? अच्छा तुमने क्या क्या एक्सप्लोर करा बेंगलोर आके? यही कि कौन सा डिटर्जेंट हाथ के लिए अच्छा होता है, कौन से रेस्टोरेंट में खाना सस्ता और अच्छा मिलता है, और जेप्टो से मंगाओ तो 10 रुपये कम आता है, ब्लिंकिट में वो 10 रुपये ज़्यादा है। यही सब करने आई थी? यही सब करने आई थी क्या तुम? कपड़ा धो रही है। ये अपने घर में कपड़ा छूती भी नहीं थी बताओ। चादर धोया है। बर्तन माज के आई हूँ मैं। हाँ बर्तन भी धो के आई है। हाथ के पूरे छिलके निकल रहे हैं। सही है सही है। बाकी वेदर बहुत अच्छा है गाइस, सुहाना वेदर है मस्त। अभी आपको लाइट कम करके दिखाते हैं। और बारिश की पूरी पूरी एक सेकंड बारिश की संभावना है और तुम कपड़े सुखा रही हो? सूख जाएगा हवा में। तो बट बारिश हो गई तो गीले हो जाएंगे ना। तो फिर 2 दिन छोड़ दूँगी। जैसे ये लोग छोड़ देते हैं, इनके कपड़े पड़े रहते हैं इधर उधर। पता नहीं लोग कपड़े धो के भूल जाते हैं क्या? किसी के बर्तन भी सुखाने के लिए रखे हैं वैसे। कोई बात नहीं, चलो मज़ा आ रहा है। नहीं जा रहा हो तो बोल नहीं पाएंगे। हाँ क्योंकि अपनी मर्जी से निकले ना इसलिए। वो देखो नारियल, कितना सारा नारियल दिख रहा है उस पे। देखो वहाँ पे बहुत यार, एक एक डंडा डंडा मार मार के ले गया एक। पर वो काटना थोड़ा मुश्किल है ना, कितने सारे हैं। उड़ ना जाए तुम्हारे कपड़े सारे। ओ आ गई, तेज हो गई हवा। चलो गाइस मिलते हैं बाद में, बाय बाय।